खुश्क खांसी और बलगम वाली खांसी में हाइड्रोलिन और एसिफाइल सीरम में कौन सा सबसे बेस्ट है? सिर्फ 20 सेकंड में समझाऊंगा। हाइड्रोलिन सीरम में अमाइनोफाइलिन और डाइफेनहाइड्रामीन होता है। अगर आपके गले में खराश है या आपको खुश्क खांसी है तो ये सिरप आपकी थ्रोट इरिटेशन को रोकता है, सांस की नाली को खोलता है और इसके 2 चाय के चम्मच आप डेली 2 से 3 मरतबा ले सकते हैं। एसिफाइलिन, इसमें एसिफाइलिन पिप्राजीन होता है। अगर आपको खांसी के साथ बलगम आ रही है तो ये सिरप उस बलगम को पतला करके आपके जिस्म से बाहर निकालता है। इसके भी 2 चाय के चम्मच आप दिन में 2 से 3 मरतबा ले सकते हो। इस तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए ऐसे में को फॉलो करो, लाइक करो और शेयर करो।